एक बच्चा कह रहा है कमजोर है तो क्या करें? बेटा एक तो आप कमजोर हो, ऊपर से पढ़ाई कम करते हो। कमजोर होना गलत बात नहीं है, कमजोर होकर भी 2 घंटे ही पढ़ाई करना, तेज बच्चे के बराबर ही पढ़ाई करना। तेज बच्चा भी दिन में 3 घंटे पढ़ रहा है, कमजोर भी 3 घंटे पढ़ रहा है, ऊपर से कह रहा है सर मैं कमजोर हूं तो क्या करूं? अरे भैया अगर आप कमजोर हो, आपने बचपन में पढ़ाई नहीं की, तो भैया जो बच्चा 3 घंटे में सिलेबस कर रहा है उसके लिए आपको 10-12 घंटे पढ़ना होगा, आपको 4 गुना मेहनत करनी होगी। वो बच्चा 6 महीने में सिलेबस करके रिवीजन कर लेगा, आपको 1-1.5 साल लगेगा। तो अब ज्यादा मेहनत करो, मेहनत उतनी ही करनी है, रिजल्ट बराबर चाहिए। कैसे संभव है?